बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा मोहम्मद रिजवान सलामत अली। रिजवान आप रेडी हैं तो आ जाए बेटा, शाबाश। मुझे अपनी बुक दे दें। अच्छा ये बुक ही अभी आपके पास। होमवर्क का टेस्ट है आपका। अच्छा एक सवाल मैंने आपसे पूछना है, आप मुझे बताएं कि कीबोर्ड किसने इन्वेंट किया? कीबोर्ड 40 रुपए तो कंप्यूटर बनाया। कीबोर्ड कोई और ही है जी आदमी जिसने कीबोर्ड इन्वेंट किया। याद है, भूल गए? कीबोर्ड वाली क्लास पढ़ी? फिर माउस बता रहे, माउस किसने इन्वेंट किया? हो सकता है हमने कीबोर्ड वाली क्लास ना पढ़ी हो, इसलिए हम सवाल बदल लेते हैं, माउस पूछ लेते हैं। माउस का भी नहीं पता। ओहो, तो फिर तो आपका सवाल गलत समझ है, लेकिन खैर आप सामने आ गए, शाबाश। अभी आपने होम रो पे टाइपिंग करनी है, आपका पहला ही टेस्ट है, शाबाश। चलिए जी, बिल्कुल रिलैक्स होके आप शुरू करें, शाबाश। मैं यहाँ पे डेट वगैरह लगाऊंगा जी। आज है जी 19 तारीख। शाबाश शाबाश। शाबाश रिजवान, आप बहुत अच्छे हो बेटा, आप सही आ रहे हैं। वेरी गुड यार, मैं तो आपको नालायक समझ रहा था, आप तो लायक निकले हैं। अच्छा जी, 55 वर्ड पर मिनट रिजवान की स्पीड आई है। प्रैक्टिस आपने 1 मिनट 13 सेकंड में आपने बोर्ड कंप्लीट किया है, शाबाश। आपने मुकम्मल नंबर हासिल किए हैं बाकी थोड़ा, तो शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड। ये तो आपने कमाल ही कर दी। ठीक है जी, थैंक यू।